चलो चलो, आज हमारी इन गाड़ियों को हम लेकर चलेंगे नीचे नीचे। देखते हैं, देखो बच्चों, हमारे तो बहुत अच्छी सुरंग बनी हुई है यहाँ पर। चलो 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 बच्चों, हम इन गाड़ियों को लेकर चलते हैं। अरे बच्चों, ये क्या हुआ? ये देखो, ये तो हमारे तालाब के पास आ चुकी है। देखो देखो बच्चों, ये देखो, हमारी गाड़ी तो इस तालाब में आई थी, घूम गई है बच्चों। अरे अरे, अब क्या होगा? हमारी गाड़ियाँ तो कहाँ गई है बच्चों? चलो चलो बच्चों, हमें जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। चलो जेसीबी वाले भैया को लेकर आते हैं, वो ढूंढेंगे कहाँ पे खड़ी हुई है। चलो चलो जेसीबी वाले भैया, हमारे तालाब के अंदर चलो। हमारी गाड़ियाँ तो गुम चुकी है, आपको उन गाड़ियों को ढूंढना पड़ेगा। चलो बच्चों, ये हमारी जेसीबी तो आ चुकी है, अब इनको हम ढूंढते हैं गाड़ियों को। चलो चलो, ये देखो बच्चों, अरे हम ढूंढेंगे, देखिए। अरे बच्चों, हमें तो गाड़ियाँ नहीं मिल रही है, यहाँ पे तो केवल तालाब का पानी पानी है और रेत ही रेत है बच्चों। चलो चलो, अब क्या होगा बच्चों? अरे बच्चों, ये क्या है? यहाँ पे तो बहुत ही खड्डे दिखते हैं, हमें तो दूसरी जेसीबी को भी लेकर आना पड़ेगा। चलो चलो बच्चों, हम दूसरी जेसीबी को लेकर आते हैं। अरे जेसीबी वाले भैया, आप जल्दी ढूंढो, जल्दी, हम दूसरी जेसीबी वाले भैया को लेकर आते हैं। आ जाओ आ जाओ जेसीबी वाले भैया, आपको ही ढूंढना है, हमारे दूसरे वाले जेसीबी वाले भैया को तो मिली नहीं। अरे बच्चों, ये देखो, ये जेसीबी वाले भैया भी आ गए हैं, लेकिन हमें तो गाड़ियाँ मिल ही नहीं रही है। अरे हमारे पास तो क्रेन वाले भैया भी है बच्चों, चलो उनको भी बुला कर देखते हैं। इनको तो हमारी गाड़ियाँ मिल ही नहीं रही है। चलो चलो, हम क्रेन वाले भैया को बुलाएंगे, तब तक ये दोनों हमारी गाड़ी को ढूंढ रहे हैं। क्रेन वाले भैया भी आ गए हैं बच्चों। अरे अरे बच्चों, ये देखो, क्रेन वाले भैया तो बहुत ही खतरनाक तरीके से आ रहे हैं। ये देखो बच्चों, हमारी क्रेन कितनी अच्छी तरीके से घूम रही है। ये जेसीबी और क्रेन तीनों ही ढूंढ रहे हैं सब चीजों को। देखिए देखिए क्या होता है। अरे बच्चों, हमारी तो क्रेन से भी नहीं मिल रही है। चलो चलो, तीनों को एक साथ लगाना पड़ेगा काम पर बच्चों। अरे बच्चों, हमारी क्रेनों को, जेसीबी को तो मिला ही नहीं है। चलो चलो, अब इस जेसीबी के आगे वाले मुंह से हम इसकी खुदाई करेंगे, देखते हैं फिर हमारी गाड़ियाँ हमको कब मिलती है बच्चों। ये देखो बच्चों, हम जेसीबी को घुमा रहे हैं अब। देखो बच्चों, ये कितना प्यारा लग रहा है। अगर आपको भी वीडियो प्यारा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों। ये देखो बच्चों, अरे बच्चों, हमें तो दिख रहा है कुछ ना कुछ यहाँ पर। ये तो जेसीबी का अटक रहा है, ये तो बच्चों बकेट। अरे बच्चों, हमें तो टायर दिख रहा है, देखो देखो। अरे लगता है हमारी जेसीबी वाले भैया ने तो एक गाड़ी को तो ढूंढ लिया है, देखो बच्चों। अरे ये क्या है बच्चों? कहीं इस पे टायर ही तो नहीं है। ये देखो देखो, अरे ये क्या बच्चों? हमें तो मिट्टी मिली है, हमारी कार तो फिर भी नहीं मिली है। अरे बच्चों, देखो देखो क्या होता है। अरे बच्चों, ये टायर तो दिख रहा है हमें। अरे बच्चों, ये देखो, टायर भी दिखे हमें। देखो देखो बच्चों, अरे देखो बच्चों, हमें तो हमारी कार दिख रही है, ये तो नहीं मिल रही है बच्चों। हमें दो जेसीबी से पावर लगाना पड़ेगा अब तो। ये देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, निकल ही नहीं रही है, बहुत ही ज्यादा गहरा खड्डा है दिखता है बच्चों यहाँ पर। चलो क्रेन वाले भैया को भी लगाते हैं। क्रेन वाले भैया, चलो चलो आप भी। अरे देखो बच्चों, ये तो तीनों से ही नहीं निकल रही है। अरे अब क्या होगा? अरे अब तो ट्रैक्टर वाले भैया को बुलाना पड़ेगा, वही निकालेंगे इसको तो बच्चों, हमारे ट्रैक्टर वाले भैया को बुलाते हैं। ये देखो बच्चों, हमारे ट्रैक्टर वाले भैया तो पहले से ही तैयार है आने को। चलो चलो ट्रैक्टर वाले भैया, आ जाओ आ जाओ। अरे बच्चों, ये ट्रैक्टर वाले भैया तो जेसीबी की टक्कर मार दी इन्होंने। ये देखो देखो, अरे अरे, ये ट्रैक्टर वाले भैया तो आ गए बच्चों इसके पास ही। चलो अब ट्रैक्टर को घुमाएंगे अपन बच्चों। चलो चलो, ट्रैक्टर को घुमाते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, हमारे ट्रैक्टर तो घूम गया है, इसके पहिए को सही करना पड़ेगा बच्चों। ये देखो बच्चों, अब इसको, गाड़ी को बांधते हैं ट्रैक्टर के और फिर इसको निकालेंगे बच्चों। देखो बच्चों, हमने देखो ट्रैक्टर को बांध दिया इस गाड़ी को तो। चलो देखो ट्रैक्टर वाले भैया इसको निकाल पाते हैं, नहीं निकाल पाते हैं। ये देखो बच्चों, हमारे ट्रैक्टर तो ऊपर हो रहा है बच्चों, देखो देखो। अरे बच्चों,
अरे बच्चों, हमारे ट्रैक्टर ने तो गाड़ी को निकाल दिया है। देखो देखो बच्चों, ताली बजाओ बच्चों। देखो, हमारी इन तीनों जेसीबी में इतना पावर नहीं था जितना हमारे इस स्वराजी ट्रैक्टर में था बच्चों। धन्यवाद ट्रैक्टर वाले भैया, आपका बहुत बहुत। चलो चलो, अब इन जेसीबी से दूसरी कार को ढूंढते हैं बच्चों। चलो चलो, ये देखो बच्चों, अरे बच्चों ये देखो, हमें तो दूसरी कार का टायर भी दिख रहा है। चलो चलो, ये क्रेन वाले भैया और जेसीबी वाले भैया को दोनों को लगवाते हैं काम पर। अरे यहाँ पे तो नहीं मिली गाड़ी। अरे बच्चों, ये तो टायर किसके दिख रहे हैं। चलो चलो, ये जेसीबी से देखते हैं अब। अरे बच्चों, अरे देखो देखो बच्चों, हमें गाड़ी तो दिख रही है। अरे बच्चों, ये तो बहुत ही बुरी तरीके से नाले में गिर गई है। देखो बच्चों, अरे अब क्या होगा। चलो, इनसे तो नहीं निकलेगी, हमें तो ट्रैक्टर वाले भैया को ही बुलाना पड़ेगा वापस। चलो चलो, देखे बच्चों, इस बार हमारी बड़ी वाली जेसीबी निकाल दे तो कैसा रहेगा बच्चों। चलो चलो, अब जेसीबी से हम एक बार प्रयास करके देखते हैं बच्चों। देखो देखो बच्चों, इस जेसीबी हमारी निकाल रही है इस कार को। देखो बच्चों, ये कार तो बहुत ही अंदर जा चुकी है बच्चों। देखो देखो, अरे बच्चों, ये तो बहुत ही अंदर जा चुकी है। अब क्या होगा। अब तो हमें ट्रैक्टर को ही बुलाना पड़ेगा। ट्रैक्टर के चलो बच्चों, हम ट्रैक्टर वाले भैया को लेकर चलते हैं। चलो चलो ट्रैक्टर वाले भैया, आपने पिछली वाली गाड़ी को तो निकाल दिया है, अब इस वाली गाड़ी को भी निकालना पड़ेगा। ये हमारी जेसीबी तो बहुत ही बेकार है भैया। अरे हमारा ट्रैक्टर तो फंस चुका है दिखता बच्चों। अरे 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 ट्रैक्टर वाले भैया, अरे निकल गया बच्चों। देखो देखो, चलो हम अब इस गाड़ी को बांधते हैं, फिर बाद में ट्रैक्टर से निकालेंगे। देखो देखो बच्चों, हमने गाड़ी को तो बांध दिया है। चलो चलो ट्रैक्टर वाले भैया, इसको निकालो। आप ही निकाल सकते हो। ये देखो देखो, ये हमारे रस्सी तो खुल गई है दिखती बच्चों, इसको वापस बांधते हैं। चलो चलो। अरे ट्रैक्टर वाले भैया, आप भी क्या इतने लापरवाह हो रहे हो, सही तो बांधो यार इसको, हमें ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा। हमारे बच्चे भी तो वीडियो देख रहे हैं ट्रैक्टर वाले भैया। चलो चलो बच्चों, देखो देखो, वापस इसको खींचते हैं। अरे बच्चों, ये देखो, ट्रैक्टर वाले भैया ने तो लगभग गाड़ी को निकाल ही लिया है बच्चों। अरे अरे बच्चों, ये देखो, हमारे ट्रैक्टर वाले भैया ने तो गाड़ी को निकाल लिया है। अरे बच्चों, हमारी गाड़ी तो बहुत ही बुरी तरीके से टूट चुकी है, अब इसका क्या करेंगे बच्चों। चलो चलो बच्चों, ये देखो बच्चों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करो, और इस गाड़ी को अच्छी देखने के लिए आप 5 सेकंड का वेट करें बच्चों, और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इसका